अस्सलाम वालेकुम। आज हम विंडो एसी की सर्विस करेंगे। ये एक कमरा विंडो एसी है, तो स्टार्ट कर रहे हैं सर्विस। ये प्रेशर गन मशीन से करेंगे। ये इसका बीच में ब्लोअर है, ठीक। ये बाहर वाला इसका कंडेंसर है ये, और ये एवोपोरेटर जिसको इंडोर कहते हैं। तो अब ये है कि सर्विस स्टार्ट करते हैं, दिखाते हैं। ये कंप्रेसर लगा हुआ है इसका, मलेशियन एसी। इन पे इसके हैं 3 पॉइंट कुछ, ठीक है, 3 पॉइंट कुछ। और ये भी बस ये इसके स्विच वगैरह, सेलेक्टर स्विच वगैरह जो कि इससे चलता है सिस्टम से। हाई लो मीडियम आ गया, और ये थर्मोस्टेट आ गया। तो ये कि अभी सर्विस स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है।